नमस्ते गाइस, गुड इवनिंग एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैंने नोज़ ब्लोइंग का वीडियो लेकर हाजिर हो गई हूँ और मैं कोशिश कर रही हूँ। ये नोज़ ब्लोइंग का वीडियो मैंने फर्स्ट टाइम कर रही हूँ, मालूम नहीं कैसे होगा। कोशिश कर रही हूँ। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरी न्यू चैनल है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कर दीजिए। और ऐसे मेरे नोज़ पर कुछ नहीं है, तो इसलिए मैं तो अभी घर के बाहर में हूँ। तो हमारा थोड़ा सा छोटा सा गार्डन है, देखिए। तो यही हमारा गार्डन है। तो इस गार्डन से मैंने ये जो ग्रास होता है, ग्रास का जो स्टीम है, एकदम सॉफ्ट स्टीम, तो उसको मैं ले लिया नोज़ में थोड़ा गुदगुदी देने के लिए। और इसी की वजह से मैं नोज़ ब्लोइंग वीडियो कर सकूँगी। ठीक है, तो चलिए देखते रहिए, वीडियो फुल तक वॉच कीजिएगा। और न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ये मेरे न्यू चैनल है तो इसीलिए सभी फ्रेंड न्यू ही होंगे, तो सबको मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये कोई हार्मफुल नहीं है, ये बस एक ग्रास है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये मेरी गार्डन की ही है। पूरा साफ सफाई कर लिया है और बारिश चल रहा है, पूरा साफा है सब कुछ। इसकी हेल्प से थोड़ा सा निकल के आए हैं, वरना मेरे नोज़ पर कुछ नहीं था सचमुच। अगर आप लोग रिक्वेस्ट करें तो मैं ये वीडियो दूसरी बार करूँगी। और अगर आपका पसंद नहीं है तो वो भी लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में, जी मैम पसंद नहीं है, ऐसा वीडियो मत कीजिए, तो मैं नहीं करूँगी। और मैं देखूँगी कौन सा कमेंट ज़्यादा आया है, पॉजिटिव या नेगेटिव। जो जिसका वोट ज़्यादा होगा वही होगा। अगर ज़्यादा फ्रेंड कहे तो मैम कीजिए तो मैं करूँगी, और अगर ज़्यादा फ्रेंड बोले तो जो नहीं मत कीजिए तो मैं नहीं करूँगी। ठीक है, तो चलिए।
तो गाइस यही थी मेरी आज की वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। और मैं तो फर्स्ट टाइम ट्राई किए हैं, मालूम नहीं कैसा लगा, कैसा हुआ। अगर ठीक लगे तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आप लोगों को रिप्लाई के लिए मैं इंतज़ार करते रहूँगी। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक सभी फ्रेंड्स अच्छे रहे, ठीक रहे।